Hello students, this is Priya. In the last lecture, we had already started with the second lesson, natural numbers and whole numbers. In that, we had studied what are natural numbers, what are whole numbers. Natural numbers are all the counting numbers, starting with 1, 2, 3 and then going up to infinity. And whole numbers were all the natural numbers along with the number 0. And also we had represented the addition, subtraction, multiplication of natural numbers on a number line. As you already know, there are total 4 main operations, that is addition, subtraction, multiplication and division. Today we are going to study the properties of these operations on the whole numbers. I have made this lecture in 2 parts. In this part we are going to study all the properties here. And in the next part, we are going to solve with the second and the third exercise. So let's get started with the today's lecture. Addition of whole numbers. The first property is closure property. Closure property matlab, agar do whole numbers hai, wo dono ka addition is again a whole number. Matlab kya? Agar if I have 3 and 7, ye dono whole numbers hai. तो वो दोनों का एडिशन, सो 3 प्लस 7 इक्वल्स टू 10 और 10 इज अगेन एन होल नंबर, तो क्लोजर प्रॉपर्टी इज सेटिस्फाइड बाय एडिशन ऑफ होल नंबर्स. फिर कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी. कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी स्टेट्स दैट ऑर्डर ऑफ एडिंग टू होल नंबर्स डज नॉट चेंज द वैल्यू. मतलब क्या, अगर कोई भी दो होल नंबर्स है वो दोनों को एड करने का ऑर्डर अगर चेंज किया फिर भी द फाइनल आंसर रिमेन्स सेम. मतलब अगर 3 प्लस 7 इज 10, 3 प्लस 7 इक्वल्स टू 10, ठीक है, और 7 प्लस 3, मतलब ऑर्डर ऑफ एडिशन इज चेंज, इज अगेन 10, मतलब इट इज सेड टू बी कम्यूटेटिव. सो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी होल्ड्स. नाउ एसोसिएटिव प्रॉपर्टी. इफ देर आर 3 होल नंबर्स देन एडिंग, then if we change the order of adding them, still the answer remains the same. If I have 2, 3 and 5 as the whole numbers, so if 2 plus 3 are added first and then we add 5 to it, then it is equals to 2 plus 3 is 5 and 5 plus 5 is 10. Also, if I add 3 to 5 first and then I add 2 to it. मतलब मैंने सिर्फ order of addition change किया. जैसे कि 3 plus 5 is added first and फिर उसमें 2 add किया. तो 3 plus 5 is 8 और 8 में 2 add किया तो again you will get 10. मतलब क्या, associative property for addition of whole numbers holds. So now existence of additive identity. अभी identity मतलब क्या, identity मतलब same. मतलब कोई भी whole number है उसमें if we are adding something to get the same number again. मतलब अगर मेरे पास 5 है, if I am adding something to 5 then I will get identity, that is 5 again. तो 5 में मैं ऐसा कौन सा होल नंबर ऐड कर सकती हूँ कि मुझे 5 अगेन मिलेगा, 0. सो 5 प्लस 0 इक्वल्स टू 5. तो मतलब यहाँ पे एडिटिव आइडेंटिटी कौन सा है, 0 इज सेड टू बी एडिटिव आइडेंटिटी. नाउ एडिटिव इनवर्स. इनवर्स मतलब क्या, अगर मेरे पास कोई भी नंबर है a एंड इफ आई एम एडिंग सम होल नंबर b टू इट, then you get 0 as answer. मतलब answer should be your additive identity. मतलब अगर मैंने a को suppose 5 लिया तो 5 plus something equals to 0. तो ऐसा कोई number whole number में exist ही नहीं करता. तो मतलब क्या, additive inverse does not exist for addition of whole numbers. Okay? Now we will study the properties of subtraction of a whole number. The first property is closure property. Closure property मतलब अभी additions में देखा था, if we subtract any two whole numbers, the answer should be
अगेन अ होल नंबर तभी इट इज सेड टू बी क्लोज्ड अंडर सब्ट्रैक्शन. लेकिन फॉर एग्जांपल इफ आई हैव 6 माइनस 2, मतलब आई हैव टू होल नंबर 6 है और 2 है, तो अगर ग्रेटर नंबर में से स्मॉलर नंबर इफ आई एम सब्ट्रैक्टिंग तो आई एम गेटिंग 4, मतलब ये होल नंबर है. बट इफ आई एम सब्ट्रैक्टिंग 2 फ्रॉम 6 तो आई विल गेट -4. तो -4 ऐसा कोई होल नंबर पॉसिबल ही नहीं है. तो होल नंबर इज सेड टू बी नॉट क्लोज अंडर सब्ट्रैक्शन. ओके, अब एक कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, इट मीन्स ए माइनस बी शुड बी इक्वल्स टू बी माइनस ए, तब इट इज सेड टू बी कम्यूटेटिव अंडर सब्ट्रैक्शन. लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं होता. वाई? इफ आई टेक द एग्जाम्पल ऑफ 3 and 4. ओके, सो ये एल एच एस अगर कंसिडर किया ए माइनस बी, सो ए माइनस बी 3 - 4 इज -1 एंड बी माइनस ए इक्वल्स टू 4 - 3 इक्वल्स टू 1. मतलब ये आंसर सेम नहीं आ रहा है. तो ऑर्डर ऑफ सब्ट्रैक्शन डज नॉट गिव यू द सेम आंसर, तो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी डज नॉट होल्ड. नाउ एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, as commutative property does not hold, associative property also does not hold. That is a minus b which is then subtracted with c is not equals to when a subtracted by the subtraction of b minus c. Okay, now property of zero. Property of zero matlab koi bhi whole number hai and if I am subtracting zero to it, so you will get the same answer. Matlab kya, अगर कोई भी होल नंबर है सपोज ए, तो ए में से अगर मैंने जीरो को सब्ट्रैक्ट किया तो आई एम अगेन गेटिंग द आंसर एज ए. ओके, दैट इज इफ आई हैव 9, सो 9 - 0 इज अगेन 9. एंड फॉर सब्ट्रैक्शन ऑफ होल नंबर्स द प्रॉपर्टीज ऑफ आइडेंटिटी एंड इनवर्स नॉट देयर. नाउ मल्टीप्लीकेशन ऑफ होल नंबर्स, द फर्स्ट वन इज क्लोजर प्रॉपर्टी. मतलब मल्टीप्लाइंग एनी टू होल नंबर्स इज अगेन अ होल नंबर. अगर इफ आई हैव 3 and 5 आर द होल नंबर, तो मल्टीप्लाइंग देम, तो आंसर क्या है, 3 multiplied by 5 is 8, तो आंसर इज अगेन अ होल नंबर. तो इट इज क्लोजर प्रॉपर्टी. नाउ कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, अगर a मल्टीप्लाइड बाय b है तो इट इज ऑलवेज इक्वल्स टू बी मल्टीप्लाइड बाय ए. मतलब 2 multiplied by 3 is 6 और 3 multiplied by 2 is also 6. तो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी होल्ड्स. सिमिलरली फॉर एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, मल्टीप्लीकेशन ऑफ 3 नंबर्स इज सेम इवन इफ देयर ऑर्डर्स आर रिवर्स्ड. तो ए व्हेन मल्टीप्लाइड बाय बी मल्टीप्लाइड बाय सी is equals to a when multiplied by b first and then their product is multiplied by c. If I consider for LHS, if I have the three numbers as 2, 3 and 4, so 2 multiplied by 3 multiplied by 4, मतलब क्या, यहाँ पे पहले ब्रैकेट सॉल्व करते हैं, तो 3 multiplied by 4 is 12 and 12 multiplied by 2 is 24. अभी फॉर RHS 2 multiplied by 3 multiplied by 4, तो यहाँ पे 2 multiplied by 3 is 6 और 6 multiplied by 4 is 24. मतलब एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होल्ड्स फॉर मल्टीप्लीकेशन ऑफ होल नंबर. अभी एग्जिस्टेंस ऑफ मल्टीप्लीकेट आइडेंटिटी, अभी आइडेंटिटी आई टोल्ड यू ऑलरेडी, आइडेंटिटी मीन्स सेम एलिमेंट टू सेम नंबर. वहां पे एडिटिव आइडेंटिटी था, यहाँ पे क्या है, मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी. मतलब एक होल नंबर है, उसमें कुछ तो मल्टीप्लाई किया टू गेट द सेम नंबर. तो इफ आई हैव ए व्हेन मल्टीप्लाइड बाय समथिंग गिव्स यू ए, तो ऐसा कौन सा होल नंबर है, 1 is the whole number 1. तो मतलब 5 multiplied by 1 is again 5. नाउ मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स, इनवर्स मतलब क्या, यहाँ पे मैं कोई भी होल नंबर है उसमें मैं ऐसा नंबर मल्टीप्लाई करूंगी कि योर आंसर विल बी मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी. मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी क्या, 1. तो मतलब ए व्हेन मल्टीप्लाइड बाय समथिंग गिव्स यू 1 एज द आंसर.
ए में अगर हम लोग क्या मल्टीप्लाई करेंगे, ए में अगर हम लोग 1/a मल्टीप्लाई, तो ए कैंसिल आउट हो जाके 1 मिलता है, लेकिन 1/a ऐसा कोई होल नंबर एग्जिस्ट नहीं करता है, तो दिस प्रॉपर्टी इज नॉट अप्लाइड हियर। नाउ प्रॉपर्टी ऑफ जीरो, कोई भी होल नंबर में अगर जीरो को मल्टीप्लाई किया तो व्हाट यू विल गेट, यस जीरो एज द आंसर। तो ए व्हेन मल्टीप्लाइड बाय जीरो इक्वल्स टू जीरो, मतलब ए मतलब क्या, कोई भी एक वेरिएबल ले लिया, मतलब ए की वैल्यू कोई भी नंबर हो सकती है। ओके तो यहाँ पे अगर ए की वैल्यू मैंने 5 रखी तो 5 मल्टीप्लाई बाय 0 इज 0। वैसे ही अगर ए की वैल्यू मैंने 200 रखी तो 200 मल्टीप्लाइड बाय 0 इज ऑल्सो 0। नाउ डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लीकेशन ओवर एडिशन। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, डिस्ट्रीब्यूट मतलब कोई चीज है उसको डिस्ट्रीब्यूट करना। ओके ऑफ मल्टीप्लीकेशन ओवर एडिशन, मतलब मल्टीप्लीकेशन को हम लोग एडिशन के ओवर डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। उसका फॉर्मूला क्या है, ए मल्टीप्लाइड बाय इनसाइड द ब्रैकेट बी प्लस सी इक्वल्स टू, मतलब कोई एक ब्रैकेट है उसके अंदर कोई दो होल नंबर का एडिशन है एंड उसके बाहर एक नंबर से उसको मल्टीप्लाई करना है। तो इसको सिंप्लीफाई कैसे कर सकते हैं, ए इज डिस्ट्रीब्यूटेड विद बी एंड देन ए इज डिस्ट्रीब्यूटेड विद सी, मतलब ए मल्टीप्लाइड बाय बी देन प्लस साइन एंड ए इज मल्टीप्लाइड बाय सी। सो ए मल्टीप्लाइड बाय बी फिर ये प्लस साइन ए मल्टीप्लाइड बाय सी। ओके नाउ वी विल सी द प्रॉपर्टीज ऑफ डिविजन ऑफ होल नंबर्स। द फर्स्ट प्रॉपर्टी इज क्लोजर प्रॉपर्टी। क्लोजर प्रॉपर्टी मतलब क्या, डिवाइडिंग टू होल नंबर्स शुड गिव यू अगेन अ होल नंबर। फॉर एग्जाम्पल इफ आई हैव 3 डिवाइडेड बाय 5, तो 3 डिवाइडेड बाय 5 मतलब क्या, 3/5, ऐसा होल नंबर पॉसिबल ही नहीं है। तो क्लोजर प्रॉपर्टी डज नॉट होल्ड फॉर डिविजन। नाउ फॉर कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, तो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी मतलब क्या, ए डिवाइडेड बाय बी इज इक्वल टू बी डिवाइडेड बाय ए, बट दिस इज नॉट पॉसिबल फॉर डिविजन ऑफ होल नंबर्स, तो दिस प्रॉपर्टी इज ऑल्सो नॉट सेटिस्फाइड योर। ना एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, एज कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी इज नॉट सेटिस्फाइड, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी इज ऑल्सो नॉट सेटिस्फाइड। ए व्हेन डिवाइडेड बाय द कोशेंट ऑफ बी डिवाइड बाय सी इज नॉट इक्वल्स टू ए डिवाइड बाय बी डिवाइडेड बाय सी। तो मतलब कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी बोथ डज नॉट होल्ड फॉर डिविजन ऑफ होल नंबर्स। नाउ देर आर फ्यू प्रॉपर्टीज विच यू हैव ऑलरेडी स्टडीड एंड दिस प्रॉपर्टीज डू नॉट हैव एनी स्पेसिफिक नेम। द फर्स्ट प्रॉपर्टी इज ए डिवाइडेड बाय 1, तो ए मतलब कोई भी होल नंबर व्हेन डिवाइडेड बाय 1 इज अगेन दैट होल नंबर, तो योर आंसर विल बी ए। मतलब 5 व्हेन डिवाइडेड बाय 1 इज अगेन 5 ओनली। द सेकेंड इज ए डिवाइडेड बाय ए, मतलब एक होल नंबर है इज अगेन डिवाइडेड बाय द सेम नंबर, मतलब 5 डिवाइडेड बाय 5 यस 1, तो यहाँ पे आंसर विल बी 1। नाउ द लास्ट वन इज 0 व्हेन डिवाइडेड बाय ए, तो कोई भी होल नंबर से अगर हम लोग 0 को डिवाइड करेंगे तो वी विल गेट 0 एज द आंसर। मतलब नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज डिविजन एल्गोरिदम। ये हम लोग ने ऑलरेडी बहुत बार पढ़ चुके हैं, जस्ट वी विल रिवाइज दिस अगेन। डिविजन प्रॉपर्टी क्या स्टेट करता है कि डिविडेंड इक्वल्स टू कोशेंट मल्टीप्लाई बाय डिवाइजर प्लस रिमाइंडर। मतलब क्या कि अगर कोई भी नंबर्स को हम लोग डिवाइड कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल इफ आई हैव 10 व्हेन डिवाइडेड बाय 3, ओके तो मतलब इसको कैसे डिवाइड करते हैं, ये फॉर्म में 10 उसको 3 से डिवाइड किया, तो दिस इज सेड टू बी योर डिविडेंड, ये होता है डिवाइजर। ओके तो डिवाइड कैसे करेंगे, 3 3 = 9, 3 3 = 9 माइनस 1, तो यहाँ पे ये जो ऊपर आ रहा है दैट इज योर क्वेश्चन ऑफ 1 इज अ रिमाइंडर। तो ये एल्गोरिथम क्या स्टेट करता है कि व्हेन क्वेश्चन इज मल्टीप्लाइड बाय डिवाइजर
and then added with remainder, you will get dividend as the answer. So for this sum, quotient multiplied by divisor plus remainder equals to quotient kya hai 3 and divisor is also 3. So 3 multiplied by 3 plus remainder as 1. So 3 3 is 9 plus 1 equals to 10. So 10 is your dividend. Thus, we have verified the division algorithm. Now, with this, we finish with this lecture. In the next part of this video, we will be solving the sums from the exercise 2.2 and 2.3.